तूफान वल्ले सब तेरी मेहर नाल चले तू जी दी वो हेलो गाइस, तो हम आपको आज दिखाते हैं हमारी एक साइड का काम चल रहा है खाजा में। और ये आप साइड देख सकते हैं हमारी खाजा वाली। पापी नू तू करदा छावाए तेरी रजा विच ये देखकर खाजा का नजारा देखिए। उम्र